अस्सलाम में एक बहुत बड़ी मस्जिद है जो के जामिया मस्जिद तोबा के नाम से मशहूर है इसमें एक तालिब इल्म जो के बहुत ज्यादा गरीब और इज्जत नफ्स में मशहूर था वो इसी मस्जिद के एक कमरे में साकिन था दो रोज गुजर चुके थे कि इसने कुछ नहीं खाया था और इसके पास खाने के लिए कोई चीज नहीं थी और ना कोई पैसा इसके पास था तीसरे रोज भूख की शिद्दत से इसने एहसास किया कि वो मरने के करीब है सोचने लगा कि मैं अब इस सतह में हूँ या जरूरत के मुताबिक चोरी जायज है इसी बिना पर चोरी का रास्ता बेहतरीन राह थी शेख तंतावी कहते हैं ये सच्चा वाकया है और मैं इन लोगों को अच्छी तरह जानता हूँ और इस वाक्य की तफसील से आगा हो। ये मस्जिद एक कदीमी मोहल्ला में वाक है और वहाँ तमाम कदीमी पर इस तरह बने हुए हैं कि एक दूसरे की छतें आपस में मिली हुई हैं, और छतों से ही सारे मोहल्ला में जाया जा सकता है ये जवान मस्जिद की छत पर गया और वहां से मोहल्ला के घरों की तरफ चल दिया पहले घर में पहुंचा तो देखा वहां कुछ खातन है तो सर झुका के वहां से चला गया बाद वाले घर पहुंचा तो देखा घर खाली है लेकिन इस घर से खाने की खुशबू आ रही है भूख की शिद्दत में जब खाने की खुशबू इसके दिमाग में पहुंची तो भूखे की माने इसको अपनी तरफ खींच लिया ये मकान एक मंजिला था फौरन बाबाजी खाने में पहुंचा देची का ढक्कन उठाया तो इसमें भरे हुए बैंगन का सालन था एक बैंगन उठाया भूख की शिद्दत से सालन के गर्म होने की भी परवाह नहीं की बैंगन को दांतों से काटा और जैसे ही निगलना चाहा तो इसी वक्त अकल अपनी जगह वापस आ गई और इसका ईमान जाग गया अपने आप से कहने लगा खुदा की पनाह मैं तालिब इल्म हूं लोगों के घर में घुसूं और चोरी करूं। अपने इस फेल पर शर्म आ गई, गईमान हुआ और किया, और फिर बैंगन को वापस देची में रख दिया और जैसे आया था वैसे ही वापस लौट गया और मस्जिद में दाखिल होकर शेख के हल्के दर्स में हाजिर हुआ भूख की शिद्दत से समझ नहीं पा रहा था कि शेख क्या दर्श दे रहे हैं जब शेख दर्श से फारिग हुए और लोग भी मुतफरिक हो गए तो एक खातून मुकम्मल हिजाब में वहाँ आई शेख से कुछ गुफ्तु की और वो तालिब इल्म इन दोनों की गुफ्तु नहीं समझ सका शेख ने अपने इतलाफ में निगाह दौड़ाई। तो इस के किसी को वहां ना पाया फिर इसको आवाज दी और कहा तुम शादीशुदा हो नौजवान ने कहा नहीं शेख ने कहा तुम शादी नहीं करना चाहते जवान खामोश रह गया शेख ने कहा मुझे बताओ तुम शादी करना चाहते हो या नहीं इस जवान ने जवाब दिया खुदा की कसम मेरे पास एक लुकमा रोटी के लिए पैसे नहीं है मैं किस तरह शादी करूंगा ने कहा, ये खातून आई है। इसने मुझे बताया है कि इसका शोहर वफात पार गया है। और इस शहर में और दुनिया में स्वयं एक जयीफ चचा के कोई अजीज और रिश्तेदार नहीं है अपने चचा को ये अपने साथ लेकर आई है और वो इस वक्त इस मस्जिद के एक कोने में बैठा हुआ है और इस को इसके शोहर से घर और और माल में मिला है है अब ये आई है और ऐसे मर्द से शादी करना चाहती है जो इसका शोहर और इसका सरप्रस्त हो ताकि तन और बदतीनत इंसानों से महफूज रहे क्या तुम इससे शादी करोगे जुआन ने कहा हाँ और फिर इस खतून से पूछा कि तुम इसको अपने शोहर के तौर पर कबूल करती हो इसने भी मसबत जवाब दिया शेख ने इस खतून के चचा और दो गवाहों को बुलाकर इन दोनों का निकाह कर दिया और इस तालिब इल्म के बजाय खुद इस खतून का महर अदा किया और फिर इस खतून से कहा अपने शोहर का हाथ थाम लो इसने हाथ थाम लिया और अपने घर की तरफ अपने शोहर की रहनुमाई की जब घर में दाखिल हुई तो अपने चेहरे से निकाब हटा दिया वो जवान अपनी जोजा के हुस्न जुमाल से हैरान हो गया और जब इस घर की तरफ मुतवज्जो हुआ तो देखा कि वही घर है जिसमें वो दाखिल हुआ था जोजा ने शोहर से पूछा कि तुम्हें कुछ खाने के लिए ले आऊं। कहा हाँ इसने देची का ढक्कन उठाया और बैंगन को देखा और बोली अजीब है घर में कौन आया था और इसने बैंगन को दांतों से काटा है वो जवान रोने लगा और अपना किस्सा इसको सुना दिया जोजा ने कहा यह तुम्हारी इमानदारी और तकवा का नतीजा है तुमने हराम बैंगन खाने से किया, तो अल्लाह ने सारा घर और घर की मालिका को हिलाल तरीके से तुम्हें दे दिया जो कोई अल्लाह की हाथी किसी गुनाह को तर्क करे और तकवा करे तो अल्लाह इसके मुकाबले में बेहतर चीज इसको अता करता है